हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल स्टूडेंट एलाइट में। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं साइंस के 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। रेलवे ग्रुप डी में इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपको इन क्वेश्चंस का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए लोग क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब क्या होता है? तो ये कम होता है। जैसे जैसे हम लोग पृथ्वी की सतह से ऊपर जाते हैं वायुमंडलीय दाब कम होते जाता है। वायुमंडल में नहीं पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो रेडॉन जो है वो ऐसा अक्रिय गैस है जो कि वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो ये है आर्गन। अक्रिय गैस की खोज किसने की थी? तो ये रैमजे ने इसकी खोज की थी। वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो वायुमंडल में नाइट्रोजन 78% है। ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है हाइड्रोजन। वायुमंडलीय दाब का मात्रक क्या है? तो यह है बैरोमीटर। एक वायुमंडलीय दाब बराबर होता है किसके? तो ये 10 के पावर 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ये होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायु दाब मापी के पारे के स्तंभ का धीरे धीरे गिरना सूचक होता है। तो ये वर्षा की संभावना का ये सूचक है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायु दाब मापी के पारे के स्तंभ का अचानक गिरना सूचक होता है। तो अगर अचानक से गिरे तो ये सूचक है आंधी या फिर तूफान का। बैरोमीटर में पारे के स्तंभ का धीरे धीरे चढ़ना सूचक होता है। तो ये स्वच्छ एवं साफ मौसम का ये सूचक है। अगला प्रश्न देखते हैं, दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? तो जैसे जैसे दाब बढ़ेगा बर्फ का जो गलनांक होगा वो घटता है। पानी से भरे गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, टुकड़े के पूरा पिघल जाने पर पानी का तल क्या होगा? तो ये अपरिवर्तित रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बर्फ के दो टुकड़े को आपस में दबाने पर टुकड़े के आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक जो होता है वो घटता है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि पानी का क्वथनांक जो होता है वो बढ़ जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, घड़ी की भरी हुई चाबी में संचित होता है। तो ये स्थितिज ऊर्जा उसमें संचित होता है। गुरुत्वीय त्वरण यानी कि जी का मान होता है तो ये होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगला प्रश्न देखते हैं, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के मान का है। तो ये 1/6 भाग होता है। जी का मान कम होता है तो ये विषुवत रेखा पर कम होता है। जी का मान अधिक कहाँ होता है? तो ये ध्रुवों पर अधिक होता है। पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान होता है तो पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान 0 होता है। गड्ढे में भरे पानी पर मिट्टी का तेल छिड़कने पर मच्छर मर जाते हैं, कारण कि पृष्ठ तनाव जो होता है वो कम हो जाता है। माध्यम का ताप बढ़ने से ध्वनि का चाल पर क्या असर पड़ता है? तो ये बढ़ती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कोई वस्तु द्रव में अंशतः या पूर्णतः डुबाई जाती है तो उसके भार में कमी प्रतीत होता है। तो ये उत्प्लावन बल के कारण होता है। उत्प्लावन बल का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये आर्किमिडीज ने इसका सिद्धांत दिया था। किसी पदार्थ के 1 ग्राम संहति का द्रव्यमान लेकर इसका ताप 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए पदार्थ को दी गई ऊष्मा कहलाती है। तो ये विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है। तो पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। सूर्य के लिए पलायन वेग का मान होता है 42 किलोमीटर प्रति सेकेंड। चंद्रमा के लिए पलायन वेग का मान होता है 2.37 किलोमीटर प्रति सेकेंड। ऑप्टिकल फाइबर के आविष्कारक थे तो ये थे नरेंद्र सिंह कपानी। पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए प्रयोग किया जाता है पेरिस्कोप का। तड़ित चालक का आविष्कार किया था बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। प्राथमिक सेल है शुष्क सेल। अगला प्रश्न देखते हैं, शुष्क सेल में संग्रहित ऊर्जा है तो ये रासायनिक ऊर्जा है। शुष्क सेल का कैथोड बना होता है तो ये जस्ता का बना होता है। शुष्क सेल का एनोड बना होता है किस चीज़ का? तो ये शुष्क सेल का जो एनोड बना होता है वो कार्बन का बना होता है। संचायक बैटरी में प्रयुक्त धारा है सीसा। गैलेना अयस्क है सीसा का। लेड यानी कि सीसा संचायक बैटरी में प्रयुक्त अम्ल है सल्फ्यूरिक अम्ल। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है सल्फ्यूरिक अम्ल।
वैद्युत अपघटन में अवकरण यानी कि रिडक्शन होता है कैथोड पर। स्वतंत्रता पूर्वक लटका चुंबक इंगित करता है उत्तर दक्षिण दिशा को। अस्थायी चुंबक बनाया जाता है नर्म लोहे का। अस्थायी चुंबक बनाया जाता है इस्पात का। चुंबक के समान ध्रुवों में होता है विकर्षण और चुंबक के असमान ध्रुवों में होता है आकर्षण। चुंबकत्व खत्म हो जाता है पीटने या फिर गर्म करने से। चुंबकीय सुई संकेत करती है उत्तर की तरफ। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक कहलाता है गॉस। ध्रुवों पर नमन कोण होता है 90 डिग्री। मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है 18 डिग्री का। विषुवत रेखा पर नति कोण का मान होता है 0 डिग्री। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को सर्वप्रथम अवलोकित किया गया ओरस्टेड द्वारा। डायनेमो विद्युत मोटर, ट्रांसफार्मर, माइक्रोफोन, लाउडस्पीकर आदि कार्य करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर। डायनेमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। विद्युत मोटर बदलता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। अगला प्रश्न देखते हैं। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है बैटरी। ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है नर्म लोहे का। ताप का एसआई मात्रक होता है केल्विन। डायोड से धारा बहती है एक दिशा में। ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है केवल एसी परिपथ में। ये एलपी के एग्जाम में भी क्वेश्चन ये आया था। फ्यूज का तार बना होता है सीसा और टीन का। ये क्वेश्चन भी आया था एलपी के एग्जाम में। रेक्टिफायर का प्रयोग होता है एसी को डीसी में बदलने के लिए। टेलीफोन लाइन के प्रवाहित ऊर्जा होती है विद्युत ऊर्जा। टेलीफोन के आविष्कारक थे ग्राहम बेल। घरेलू फ्यूज तार होता है निम्न गलनांक। नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में प्रयोग होता है यूरेनियम का। कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है कोबाल्ट 60 का। कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन B12 में। कैंसर का अध्ययन कहलाता है ओन्कोलॉजी। कीमोथेरेपी का इस्तेमाल किया जाता है कैंसर के इलाज में। ग्लूकोमा व ट्रोकोमा बीमारी है ये आँखों की है। डिप्थीरिया रोग से ग्रस्त अंग है गला। एथलीट फुट रोग होता है फंगस से। HIV की जांच के लिए होता है एलिजा टेस्ट। HIV द्वारा होने वाला रोग है एड्स। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एनुअल एग्जाम के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।